मजाक मजाक में इस लड़के ने बहुत बड़ी हरकत कर दी। दरअसल इसने डिशवॉश मशीन में बहुत सारा पानी और साबुन डाल दिया जिससे झाग बन सके, लेकिन झाग तो मशीन के बाहर आ रहा था, इसलिए वो लड़का डर गया और मशीन वैसे ही छोड़ दी। लेकिन झाग आउट ऑफ कंट्रोल होकर सारे घर में फैलने लगा। डर के मारे लड़का बाहर खेलने के लिए चला गया और जैसे ही वो शाम को लौटकर घर आता है तो उसे मशीन की आवाज नहीं आती, इसीलिए वो गराज का शटर खोलता है और देखता है कि पूरा गराज झाग से भर गया था और ये काफी अद्भुत दिख रहा था। लेकिन लड़का मायूस हो गया क्योंकि उसकी वीडियो को किसी ने लाइक